हाँ ठीक है। ये ग्लास काट नहीं चलने वाला है तो बोल रहे हटा देने के लिए, तो नहीं 2-3 किलो तोड़ने का के नहीं फेंका। लिए। एगो फेंक दिए तो एक और खराब है, 5-6 किलो के ग्लास काट। ठीक है ठीक है। खराब मच्छी है, एक तरफ बोर्ड में रख दो। एगो करे अलग तक का रोइए खा रहा था।